أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي نور قلوب العارفين بنور معرفته وأثبت فؤاد أنبيائه وأوليائه بقصص الأنبياء والمرسلين وأكمل إيمان المسلمين والمؤمنين بولاية علي أمير المؤمنين عليه السلام والصلاة والسلام والتحية والإكرام على أفضل الموجودات العبد المؤيد والرسول المسدد المصطفى الأمجد المحمود الأحمد أعني أبا القاسم محمد وعلى روحه ونفسه وصهره ووصيه سيد الأتقياء والأصفياء مولى الموالي إمام المتقين علي بن أبي طالب وعلى أوصيائه لا سيما بقية الله في الأرضين روحي وأرواح العالمين لتراب مقدمه الفدا واللعنة الدائمة على أعدائهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين أما بعد فقد قال الله الحكيم في كتابه الكريم بسم الله الرحمن الرحيم ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم صدق الله العلي العظيم صلوات عزیزان گرامی شب عاشور ہے بہت زیادہ تفصیل کا وقت نہیں ہے لیکن آج دنیا کے سب سے بڑے شہروں میں سے ایک شہر کراچی ہے دنیا کے میگا سٹیز جو شمار ہوتے ہیں جیسے ٹوکیو ہے اور شنگھائی ہے یہ شہر آبادی کے لحاظ سے دنیا کے بڑے شہروں میں سے ہے جتنی آبادی ڈکلیئر کی گئی ہے اس کے لحاظ سے بھی دنیا میں 10 سب سے جو بڑے شہر ہیں ان شہروں میں سے ہے اور اس شہر میں زیادہ تر بسنے والے شیعہ مسلک اور مکتب سے مکتب اہل بیت سے تعلق نہیں رکھتے لیکن اس کے باوجود پورے شہر میں نہ صرف انتظامیہ بلکہ یہ محلہ تو شیعہ محلہ بھی نہیں ہے تمام محلے والوں نے عزاداران سید مظلوم کے لیے آج آپ ہم جب آ رہے تھے تو دیکھ رہے تھے کہ کچھ معلوم ہی نہیں ہے کہ یہ کہاں تک سڑکیں مؤمنین سے بھری ہوئی ہیں ہر طرف چاروں طرف نہ جانے کتنے کلومیٹر تک مجمع سڑکوں پہ ہے اور سیاہ لباس بتا دیتا ہے جتنے آنے والے ہیں وہ عزائے حسین میں آئے ہیں اس کے باوجود یہ پورا بازار یہ پورا علاقہ محلہ اہل محلہ جنہوں نے اس محبت کے ساتھ اظہار کیا کہ ہمیں خوشی ہے کہ ہمارے محلے میں عزائے حسین ہو رہی ہے اور صرف عزا نہیں ہو رہی بلکہ اس پیمانے پہ عزا ہو رہی ہے کہ یہ دنیا کی بڑی مجلسوں میں شمار ہوتی ہے عزیزان گرامی یہ سید الشہداء کے ساتھ پوری دنیا کی محبت و مودت ہے بلکہ اللہ کا وعدہ ہے کہ جو اس نے کیا تھا اگر کوئی ان تنصر اللہ ینصرکم اگر تم اللہ کی مدد کرو گے تو اللہ تمہاری مدد کرے گا مجمع سننا چاہے گا تو کچھ دیر مجھے آج ہی رات مجھے کربلا معلہ بھی میری فلائٹ ہے چند دن کے لیے جا رہا ہوں
सिर्फ आशूरा करने के लिए फिर मैं दोबारा आऊंगा, पाकिस्तान में मजालिस पेश करूंगा, लेकिन चंद जुमले में टूटे फूटे जो पेश करूं कबूल कर लीजिएगा। अजीज दाने गिरामी, कुरान किया इन तंसुरुल्लाह यंसुरकुम, अगर तुम अल्लाह की मदद करोगे। बहुत से लोग जब ये आयत पढ़ते हैं परेशान हो जाते हैं, अरे अल्लाह को किसी की मदद की क्या जरूरत? अल्लाह को मदद की जरूरत नहीं है, मदद की जरूरत हमें है। लेकिन अल्लाह फरमा रहा है उसूल याद रखो, अगर तुम अल्लाह की मदद करोगे वो तुम्हारी मदद करेगा। अल्लाह की मदद कैसे होती है? यानी जब तुम उसके दीन को मानोगे वो तुम्हारी मदद करेगा, दीन पे अमल करोगे तुम्हारी मदद करेगा। जब हम जैसे हकीर फकीर गुनहगार लोग अल्लाह के दीन की मदद करें तो हमारी मदद करता। और अगर कोई हुसैन इब्ने अली हो जिसने अल्लाह का दीन बचाया हो तो क्या अल्लाह अपना वादा पूरा नहीं करेगा? मेरे बहुत से बुजुर्ग पहुंच गए, मैं जानता हूं माहौल मसाइब का माहौल है, लेकिन 5 से 10 मिनट जहमत दूंगा, जहां तक आप चलेंगे मैं चलता रहूंगा। तो अल्लाह ने कहा इन तंसुरुल्लाह यंसुरकुम, अगर तुम अल्लाह की मदद करोगे, इन तंसुरुल्लाह, अगर तुम अल्लाह की मदद करोगे, यंसुरकुम, तुम्हारी मदद करेगा। दीन तड़प रहा था, मचल रहा था, उसका सांस घुट रहा था, वो कह रहा था मेरा गला दबाया जा रहा है, कोई यजीद दीन का गला दबा रहा था। पैगंबर दीन की इमारत पे 12 मुहाफिज बिठा गए थे और वादा ले गए थे अगर कभी कोई यजीद दीन की इमारत गिराने लगे तो वादा करो मेरे इस दीन की हिफाजत करना। तो एक बच्चे ने खड़े होकर कहा था नाना मेरा आपसे वादा, मैं अपने बच्चे दे दूंगा, भाई दे दूंगा, जान दे दूंगा, आपका दीन खत्म नहीं होने दूंगा। अगर आज दीन बाकी है, ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ने वाले बाकी हैं, तो किसी हुसैन का सदका है। कोई ला इलाहा इल्लल्लाह भी ना पढ़ता, मैं जुमले कह रहा हूं, मजमे की तवज्जो रहे मेरे साथ, सुनेंगे चंद लहजों के लिए, ना मेरे गले में ताकत है ना सीने में। अच्छा जाने की नामी, जनाबे सैयदु शहदा ने क्या किया जब यजीद ने कहा मेरी बैत कर लीजिए? आपने देखा ये मेरा हाथ सिर्फ मेरा हाथ नहीं है, अगर सिर्फ मौला हुसैन ही का हाथ होता तब भी कभी यजीद के हाथ में ना देते, लेकिन ये हाथ मौला हुसैन का उनका हाथ नहीं था, ये हाथ उनके नाना रसूल खुदा का हाथ था, ये हाथ उनके बाबा अली मुर्तजा का हाथ था, ये हाथ उनकी मादरे गिरामी हजरत फातिमा तुज़हरा का हाथ था, ये हाथ उनके भाई मौला हसन का हाथ था। मुझे कह लेने दीजिए, मुझसे हर रोज यहां पे आके बाहर मिलते हैं, हम लोग शिया नहीं, हम अहले सुन्नत मजलिस में आ रहे हैं। अजीजाने गिरामी, इमाम हुसैन का हाथ उनका हाथ नहीं था, यही यदुल्ला था। मौला हुसैन ये कह रहे थे अगर मैं अपना हाथ तेरे हाथ में दे दूं तो कयामत तक कोई खुदा को नहीं मानेगा, हर आदमी कहेगा ओ अल्लाह हम तुझे क्यों माने, जब तेरा महबूब करीन हुसैन ही यजीद जैसे मलहूम की बैत कर गया तो हम तुझे क्यों माने। हुसैन जानते थे अगर मैंने यजीद जैसे की बैत कर ली कयामत तक कोई ला इलाहा इल्लल्लाह नहीं पढ़ेगा, अगर आज कोई ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ रहा है वो मकरूज है हुसैन इब्ने अली का। मिलके लब्बैक या हुसैन, लब्बैक या हुसैन, लब्बैक या हुसैन, हुसैन आली। तवज्जो फरमा रहे हैं जी जाने के राह में। आपने बड़े वाज़े अल्फाज में फरमाया जनाब सैयदुल शहदा ने, आपने फरमाया मिसली ला युबा या मिसला, मुझ जैसा उस जैसे की बैत कर ही नहीं सकता। आपने फरमाया जमीन तो आसमान से मिल सकती है लेकिन मुझ जैसा उस जैसे की बैत नहीं कर सकता। आपने तमाम बैत के मामलात को हल कर दिया। अजाने की रामी, सरवर कायनात ने फरमाया था इन्ना, मेरी जो उम्मत है, सतफ्तरिकु उम्मती इला सलासतिन व सबईन फिरका, सुनना पसंद फरमाएंगे कुछ देर? 5-10 मिनट पढ़ूं?
मेरी उम्मत 73 फिरकों में बट जाएगी, 77 को उम्मत ही इला 73 फिरका, मेरी उम्मत के 73 फिरके बनेंगे। क्या फरमाया पैगंबर ने, मेरी उम्मत के 73 फिरके बनेंगे। तो फिर मानो ना, हर फिरका उम्मत है, नहीं पहुंचा सका। पैगंबर फरमा रहे मेरी उम्मत के 73 फिरके होंगे, मेरी उम्मत के, तो फिर किसी को हक नहीं है कि कहे ये फिरका इस्लाम से खारिज है। तवज्जो फरमा रहे जाने का, कुरान करीम में अल्लाह फरमा रहा है इन हाज़िही उम्मतुकुम उम्मतन वाहिदा व अना रब्बुकुम फअबुदूनी, ये जो तुम्हारी उम्मत है ये एक उम्मत है, मैं तुम्हारा रब हूं, सिर्फ मेरी इबादत करना। अच्छा जाने के रामी, इस्लाम ने सिर्फ भाईचारे का दर्स नहीं दिया, इन्नमल मुमिनूना इख्वा, मुमिन मुमिन का भाई है, बल्कि इस्लाम ने रवादारी और बर्दाश्त का सबक दिया है। मुझे नहीं मालूम है या नहीं है, रवादारी और बर्दाश्त का सबक दिया है। मैं अगर शिया हूं इसका मतलब है मेरा अकीदा अलग है, तभी तो शिया हूं। पता नहीं मतलब है या नहीं, रात के 12:30 बज रहे हैं। अजय जाने के रामी, ये जितने फिरते हैं 73, अगर ये अलग अलग हैं, ये इस बात की अलामत है अकीदा अलग है, तभी वो दूसरे फिरके से अलग है। लेकिन पैगंबर ने कहा अकीदा अलग भी हो तब भी मेरी उम्मत है। जब पैगंबर कह रहे हैं मेरी उम्मत है, तवज्जो फरमा रहे हैं, जब हबीबे खुदा फरमा रहे हैं मेरी उम्मत है, तो फिर किसी को हक नहीं कि किसी उम्मती से कहे कि तुम उम्मत में नहीं हो। ये सारी सरवर कायनात की उम्मत। आज अजय जाने के रामी, अगर जनाब सैयद शहदा की कुर्बानियां आपने देखा, शिया मकतब में हर नमाज के बाद मुस्तहब है, वाजिब नहीं है, मुस्तहब है कि हर नमाज के बाद करबला का रुख करके कहें अस्सलाम अलैका या अबा अब्दुल्लाह अल हुसैन, है जहनों में। अजय जाने के रामी, शिया मकतब में हर इबादत के बाद मौला हुसैन को सलाम करो, मजलिस खत्म हो तो मौला हुसैन को सलाम, शायद आपके लिए नया पहलू हो, सलामत रहे सारे मजमे की तवज्जो। नमाज इबादत है, नमाज के बाद क्या करें, करबला का रुख करें, कहें अस्सलाम अलैका या अबा अब्दुल्लाह, ए अब्दुल्लाह के बाबा आप पे सलाम। मौला हुसैन के हर बेटे का नाम है अली। तवज्जो, जब यजीद ने पूछा था ना मौला सज्जाद से, ये सारी मस्तूरात में ये मर्द कौन है, तो जनाब सैयद सज्जाद ने जंजीरें उठा के कहा था अना अली इब्न अल हुसैन, मैं हुसैन का बेटा अली हूं। यजीद ने एक मर्तबा कहा मुझे तो बताया करबला में मारा के, आपने फरमाया राके आखी, वो मेरा भाई था, कहा उसका नाम भी अली था, कहा कहा जो मारा गया वो भी अली, कहा वो अली अकबर था, कहा आप भी अली, कहा मैं अली जैनुल आबदीन हूं, कहा ये सारे मर्दों के सर हैं, ये बच्चे का सर किसका, कहा ये भी अली है, ये अली असगर है, आधा मजमा पहुंच गया। खुदा की कसम गले में ताकत नहीं, खून जिगर दे रहा हूं। यजीद ने एक मरतबा मौला सज्जाद का रुख किया, कहा क्या तुम्हारे बाप को कोई और नाम नहीं मिला था, हर बेटे का नाम अली रखा। मौला ने फरमाया मेरे बाबा फरमाते थे अगर मेरे 100 बेटे भी होते मैं हर बेटे का नाम अली रखता। आपने कभी सोचा ये वो दरबार था जहां मौला के नाम पे पाबंदी थी और उसी दरबार में अली अली हो रहा था। सेहत और सलामती अल्लामा अली रजा रिजवी बुलंद तर सलावात। तवज्जो फरमा रहे हैं सिद्धाने के, का नाम
मोहम्मद सलामत रहे, जीते रहे बेटा। तवज्जो फरमा रहे थे जाने के राह में, तो जनाब सैयदुल शहदा के हर बेटे का नाम क्या है? अली। और अली का नाम एक ऐसा नाम है कि अदा करते में हैबत महसूस होती है। अजीजाने गिरामी, वैसे ही दुश्मन के सामने कहे ना या अली, बड़े बड़े दुश्मनों का पित्ता पानी हो जाता। ये नाम ही ऐसा है। तो अजीजाने गिरामी, अब मौला के हर बेटे का नाम है अली, लेकिन मौला हुसैन अलैहिस्सलाम को क्या कहते हैं आप? या अबा अब्दुल्ला, ए अब्दुल्लाह के बाबा आप पे सलाम। अब्दुल्ला के क्या माना? अल्लाह की बंदगी करने वाला। अभी भी सारा मजमा नहीं है। अब्दुल्लाह यानी अल्लाह की इबादत करने वाला, अल्लाह की बंदगी करने वाला, जो इबादत करे वो अब्दुल्लाह। ये हर नमाज के बाद, हर इबादत के बाद मौला हुसैन को जानते हैं सलाम क्यों है। हर इबादत के बाद मौला हुसैन को सलाम, यानी कयामत तक हर आने वाले आबिद के बाप का नाम हुसैन है। तवज्जो फरमा रहे हैं ऐसे जाने के रहा है। कयामत तक आने वाला हर इबादत गुजार मकरूज है हुसैन इब्ने अली का, जो अभी तक नहीं पहुंचे। ये नमाज ना होती अगर हुसैन करबला ना जाते, अभी भी सारा मजमा नहीं है। ये रोजे ना होते अगर हुसैन करबला ना जाते, ये हज ना होता अगर हुसैन करबला ना जाते। हाजी करबला में थे, हज बचाने वाला करबला जा रहा था। अजाने गिरामी, ये इबादतें ना होती, ना कोई कारी होता, ना दुनिया में कोई नमाजी होता, ना कोई रोजा रखने वाला होता। आज सारे नमाजी मकरूज है हुसैन इब्ने अली के। भाई अब अगर अभी भी नहीं पहुंचे, एक और जुमला सुन लीजिए। किसी ने तंज किया मौला सज्जाद पे, ऐसे कहते सज्जाद, जुमले को सुनिएगा, उसके एतराज को उस वक्त से लेके आज तक के सारे एतराजात के जवाब मिल जाएंगे। क्या है सैयद सज्जाद, आपके बाबा करबला में मारे गए थे, यजीद जिंदा रहा, बताइए जीता कौन? दुनिया में कहा जाता है जो जिंदा रहा वो जीत गया, जो मारा गया वो माजल्ला हार। तो मौला ने कहा तू दो रकत नमाज पढ़ के आ मेरे जद रसूल खुदा की मस्जिद में, मैं जवाब देता हूं। पहुंच गए शाह, वो गया जल्दी जल्दी नमाज पढ़ के वापस आया, कह सैयद सज्जाद जवाब दीजिए। मौलाना का किस बात का? अभी नमाज से पहले मैंने पूछा था आपके बाबा की फतह हुई या यजीद की, आपने कहा दो रकत नमाज पढ़ के फिर जवाब देता हूं। अभी आप ही ने कहा जा नमाज पढ़ के जवाब देता हूं, अब मैं नमाज पढ़ के आया फिर भी आप कह रहे हैं कौन सा सवाल? मौलाना का तू नमाज पढ़ के आया फिर भी जवाब नहीं मिला। पहुंच गए भाई, तू अभी दो रकत नमाज पढ़ के आया फिर भी जवाब नहीं मिला? कहने लगा नहीं, क्या जवाब मिलना था? मौला ने कहा सुन, जब तू नमाज के लिए जा रहा था तुझे किसी ने रोका? कहा नहीं। इमाम ने कहा अगर तुझे नमाज से किसी ने रोका तो यजीद जीत गया, और अगर नहीं रोका तो मेरे बाबा। कुछ देर चलिएगा मेरे साथ, तवज्जो फरमा रहे हैं सी जाने गिरा। आज अगर कलमा तौहीद भी बाकी, देखिए अल्लाह तो होता, तवज्जो रोजे, देखिए अगर जनाब सैयदुल शहदा करबला ना जाते अल्लाह तो होता फिर भी, लेकिन मानने वाला कोई ना होता। भाई हुसैन से अफजल कोई नहीं,
जब उसी ने बैत कर ली यजीद जैसे पलीत की, तो हम अल्लाह को क्यों माने? हुसैन ने कहा मैं अल्लाह मनवा के रहूंगा। मेरी बातें पहुंच रही हैं? अज़ीज़ाने गिरामी, पूरी दुनिया के अंदर अगर आज लोग ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ते हैं तो ये जनाबे सैयदु शुहदा के मकरूज हैं। अगर इबादतें बाकी हैं तो हर आबिद मकरूज है हुसैन इब्ने अली अलैहि सलाम का। मैं जानता हूँ आप लोग बहुत देर से बैठे हैं, जानता हूँ शबे आशूर है, मैं ज़्यादा वक्त नहीं लेना चाहता था। अगर एक सिर्फ नुक्ते की तरफ इशारा करूँगा और उसी के बाद शायद मैं मसाइब पे आ जाऊं। अज़ीज़ाने गिरामी, यजीद का मंसूबा क्या था? मैं हुसैन इब्न अली को, उनके भाइयों बेटों को और अंसार को करबला में घेर के मार दूंगा। जब मैं चारों तरफ से घेर के मार दूंगा तो मैं उनका नामो निशान मिटा दूंगा, किसी को पता ही नहीं चलेगा मैंने मार दिया। उसने वही किया, चारों तरफ से घेरा, जनाबे सैयद शहदा और उनके असहाब अंसार बेटों को भाइयों को शहीद कर दिया। अब वो क्या सोच रहा था? मैंने मोहम्मद की आल का नाम मिटा दिया। अल्लाह ने कहा तू मिट जाएगा, हुसैन का नाम हमेशा बुलंद रहेगा। ओ यजीद, तू हुसैन से क्या लड़ेगा? हुसैन की एक बूढ़ी बहन जो रस्सियों में तेरे दरबार में आएगी, दरबार तेरा होगा, फौज तेरी होगी, सिक्का तेरा होगा, हुकूमत तेरी होगी, तख्त तेरा होगा, ताज तेरा होगा, तुम सब चीजों समेत गारत हो जाओगे, यही दमिश्क होगा, न तेरा महल होगा, न तेरी कब्र का निशान, पूरे शहर में लिखा होगा वेलकम टू द सिटी ऑफ सैयदा ज़ैनब। मुझे नहीं मालूम, मुझे नहीं मालूम मैं पहुंचा सका या नहीं, पूरे शहर में लिखा होगा सैयदा ज़ैनब के शहर में खुशामदी। अज़ीज़ाने गिरामी, आज अगर कोई शाम जाए जहां यजीद की हुकूमत थी, यजीद की कब्र का निशान नहीं पता, ज़ैनब कुबरा का हरम बुलंद है। अज़ीज़ाने गिरामी, और आज की सबसे बड़ी इबादत क्या है? जनाब सैयद शहदार उनके असहाब के कातिलों पे लानात। इस रात की मुर्दाबाद या तवज्जो फरमा रहे हैं जाने के, कहां गया वो यजीद? किससे डरता था? हजरत अब्बास से। है तवज्जो? वो कहता था जितनी फौज है करबला ले जाओ, अब्बास को दमिश्क ना आने देना। यजीद को जनाब अब्बास का बहुत ज्यादा खौफ था, डरता था, कहा मैं अब्बास से नहीं मिलना चाहता, जितनी फौज मरती है मर जाए, मैं अब्बास को नहीं आने दूंगा। अल्लाह ने कहा ओ यजीद, तू सोच रहा है कि अब्बास नहीं होंगे तो तुझे शिकस्त नहीं होगी? अब्बास ने एक बूढ़ी बहन को भेजा है, तेरे दरबार में वो तुझे हराएगी। जब एक बूढ़ी खातून ने हरा दिया, सोच अगर अब्बास आ जाते। पर मोहम्मद व आले मोहम्मद बुलंद तर सलावात मोहम्मद। मैंने आपकी जहमत को तमाम किया। अज़ीज़ाने गिरामी, इसीलिए रवायात में है जब बारहवें इमाम का जहूर होगा तो सबसे पहले उनके साथ कौन आएगा? हजरत अब्बास। क्यों? क्योंकि वो करबला में दिखा नहीं सके कि अगर लड़ते तो मैं कैसा लड़ता,
जब 12वें इमाम का जहूर होगा तो अल्लाह दोबारा भेजेगा अब्बास, अब दुनिया को लड़ के बताओ करबला में अगर मैं लड़ा होता, अगर मैंने जंग की होती तो क्या हुआ होता। इसलिए मौला अब्बास आएंगे रजात में। बस भाई वक्त नहीं है तफसील का। आप जानते हैं मैं आम तौर पे मौला हुसैन की पूरी शहादत नहीं पढ़ता। मैं मौला की तीन विदाइयां पढ़ता हूं। आप जानते हैं बड़े बड़े उलमा ने लिखा अपनी वसीयतों में, जब हम मरें तो हमारी कब्र पे हुसैन इब्ने अली के जनाब ज़ैनब से विदाई के मसाए पढ़ना। सबकी वसीयत यही है। आज मुझे ये विदाइयां पेश करनी हैं, तीन विदाइयां हैं मौला की अगर मैं पढ़ सका। शेख यहया यसरबी इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के हरम के सहन में नमाज पढ़ाते थे, तवील मुद्दत उन्होंने नमाज पढ़ाई। वो कहते हैं एक मर्तबा मैंने ख्वाब देखा कि हरम के सहन में मजलिस हो रही है और अल्लामा मोहम्मद बाकिर मजलिसी मिंबर पे हैं। जैसे ही फजाइल ख़त्म हुए मसायब पे आए तो शेख यहया यसरबी कहते हैं मैंने खुद अपनी आंखों से देखा हरम से कोई बाहर आया और कहने लगा, जो फरिश्ता आया था कहा, ए मोहम्मद बाकिर मजलिसी मैं आया नहीं हूं, मुझे भेजा गया है, हरम में सैयदा मौजूद है और बीबी ने फरमाइश की है कि मोहम्मद बाकिर मजलिसी से कहो मुझे मेरे बेटे के मेरी बेटी से विदाई के मसाइब सुना दे। कैसे विदा किया था? आज मैं सिर्फ चाहता हूं कि ये चंद जुमले मौला की विदाई के। मैं आज जंग भी पढ़ना चाह रहा था, मैंने आज तक कभी नहीं पढ़ी जंग। मौला हुसैन ने तीन हमले किए हैं लश्कर यजीद पे। कब? जब सारे अंसार शहीद हो गए, मौला के भाई और बेटे शहीद हो गए, तो एक मर्तबा मौला जुलजना पे सवार हुए और एक मरतबा आवाजी उमर साद अपनी फौज से कहे तैयार हो जाए, मैं अली का बेटा हूं, जंग करके बताऊंगा कि मैं कमजोर नहीं पड़ा हूं। मौला ने तीन हमले किए। एक मरतबा तीसरे हमले के बाद मौला खैमों के बाहर आए और अपनी सवारी पे बैठे बैठे फरमाया, या ज़ैनबो या उम्मा कुलसुम या रबाबो या सकीना अलैकुन्ना मिन्नी आखरत सलाम। ए ज़ैनबो ए उम्मे कुलसुम ए रबाब ए सकीना हुसैन का आखिरी सलाम कबूल। बस जैसे मौला हुसैन ने फरमाया ना आखिरी सलाम कबूल फरमाइए, जनाब ज़ैनब दरे खैमा पे आ गई। बीबी ने खैमे का पर्दा हटाया और एक मर्तबा दरख्वास्त की, भैया आखिरी मर्तबा खैमे में आ जाइए। जनाब सैयद शहदा खेमों में तशरीफ लाए। जब खेमे में आए तो सबसे पहले मौला सज्जाद के खेमे में गए। आप जानते हैं ना बीमार इमाम एक चटाई पे लेटे थे। अगर देख सके सब मेरी तरफ देखिएगा। जैसे ही मौला सज्जाद ने महसूस किया मेरे बाबा आए हैं तो मौला सज्जाद ने आवाज दी, फूफी अम्मा मेरा असा ला दीजिए, मेरी तलवार ला दीजिए। जनाब ज़ैनब ने पूछा, ए भतीजे मेरे बेटा सज्जाद आपको असा क्यों चाहिए, तलवार क्यों चाहिए? मौला सज्जाद ने फरमाया, फूफी अम्मा असा इसलिए चाहिए मुझसे खड़ा नहीं हुआ जा रहा और तलवार इसलिए कि मेरे बाबा तल्हा रह गए हैं, मैं बाबा का दिफा करूंगा। अजरकुम अल्लाह। आज मैं मौला की सिर्फ विदाइयां ही पढ़ूंगा। मेरी दरख्वास्त है सारा मजमा देखता रहे, बहुत सी बातें मैं इशारों में कहूंगा। एक मर्तबा जनाबे सैयद शहदा ने फरमाया, ए मेरा सज्जाद बेटा
बेटा आप पे एहतराम साकिच है, आप बीमार हैं। मौला सज्जाद कहते हैं, जब लोगों ने पूछा ना मदीने वालों ने, मौला जब मौला हुसैन आपके बाबा आए थे आखिरी मरतबा खेमों में क्या हालत थी, मौला तड़पने लगे, कहा मेरे बाबा सर से लेके पांव तक लहूलुहान थे, पूरे बदन पे तीरों के निशान थे, तलवारों के निशान। भैया मेरी तरफ देखिएगा, जैसे ही मौला सज्जाद ने देखा ना अपने बाबा को, मौला हुसैन को, जानते क्या सवाल किया मौला ने, एक मरतबा आंखें खोली बाबा को देखा और कहा ऐना ऐना अम्मी अल अब्बास, बाबा मेरे चचा अब्बास कहाँ है, बाबा ये क्या हालत बना रखी है। बाबा पूरे बदन से खून, जब पूछा ना मेरे चचा अब्बास कहाँ है तो मौला हुसैन ने फरमाया कद ज़ुबहा कद कुतला, आपके चचा अब्बास मारे गए। जनाबे सैयद सज्जाद ने दूसरा सवाल किया, ऐना ऐना अखी अली अल अकबर, बाबा मेरा भैया अली अकबर कहाँ है। अब मौला हुसैन के जुमले को सुनिएगा, मौला ने फरमाया सज्जाद बेटा कब तक पूछते रहेंगे, मैं कब तक बताता रहूंगा, बेटा मर्दों में या आप बाकी हैं या कुछ देर का मेहमान मैं बाकी हूं। अजरकुम अल्लाह अजरकुम अल्लाह, पूरी दुनिया में ये मजलिस जा रही है, लाखों अफराद देख रहे हैं, हाथ जोड़ के पेश कर रहा हूं जुमला, अगर देख सके तो देखिएगा और जो देख नहीं सकते जरा आंखें बंद करके करबला चले। मौला हुसैन ने कुछ असरारे इमामत सौंपे, कुछ वसीयतें की मौला सज्जाद को, कैसे, दायां बाजू पकड़ा दाएं हाथ से और एक मर्तबा फरमाने लगे सज्जाद बेटा जब आप मदीने जाइएगा और मेरे चाहने वालों से मिलिएगा तो मेरे चाहने वालों से कहिएगा शिया जी महमा शरीफ चुम मा अजबिन फज करूनी, ए मेरे शियो जब भी ठंडा पानी पीना मुझ गरीब की प्यास को याद करना। और समयतुम बे गरीबिन और शहीदिन फंदबूनी, जब भी किसी गरीब या मजलूम के मसाइब सुनना तो मुझ पे जरूर रोना। वानस सिबतुल्लदी मिन गैर जुर्मिन कतलूनी, मैं नबी का वो नवासा हूं जिसे बड़ी बेदर्दी से काटा गया, बड़ी बेदर्दी से जिसका गला काटा गया। जानते हैं दूसरा मकाम कौन सा है जहां मौला हुसैन ने आपको याद किया है, मेरी तरफ देखिएगा, दूसरा मकाम मौला ने फरमाया ऐ सैयद सज्जाद कहिएगा या लैतकुम फी यौम आशूरा जमीअन तंजुरूनी कैफा अस्तस्की लितिफली फाअबू अन यरहमूनी, काश आप करबला में होते। ये कौन कह रहा है, मौला हुसैन, क्या सुने, हाथ जोड़ के कह रहा, सुने जुमला, मौला कहते हैं काश मेरे शियो तुम करबला में होते। मौला अगर करबला में होते तो हम क्या करते, मौला कहते हैं ऐ काश तुम देखते मैंने अपने बच्चे के लिए कैसे पानी मांगा था। लेकिन उन्होंने पानी मांगने के बदले मेरे बच्चे को, अजरकुम अल्लाह, अभी मैं मलीर में पढ़ के आया हूं ना, मैं यकीन माने मुझसे पढ़ा नहीं जा रहा था, अभी भी मेरे नसीने में ताकत है ना गले में, मैंने तो अभी पहली विदाई भी पूरी नहीं पढ़ी है, बर्दाश्त कर पाएंगे, पढ़ूं सारे मसाए, मैं हाथ जोड़ के कह रहा हूं, वहां पे भी चंद अफराद तो बेहोश हो गए थे, मुझे माफ कर दीजिएगा। मौला ने अपने बेटे से विदा किया, जब विदा किया ना
मौला बेटे के खेमे से निकले, मौला सज्जाद के खेमे से जनाब जैनब के खेमे में आ गए। जैसे ही जनाब जैनब के खेमे में आए, सारी बीबियां वहां जमा हो गए। मेरी तरफ देखिएगा, मौला ने एक एक बीबी का हाथ लिया, जनाब जैनब के हाथ में दिया, कहा जैनब उम्मे कुलसूम को मैंने आपके हवाले किया, जैनब रबाब को आपको सौंपा। मेरी तरफ देखिएगा, मौला ने एक छोटी सी बीबी का हाथ पकड़ा, कहा जैनब सकीना आपके हवाले। अजरकुम अल्लाह, सीने पे मातम करते रहे, रानों पे, बस भाई आप तो बर्दाश्त नहीं कर रहे हैं। मौला ने एक एक बीबी का हाथ जनाब जैनब के हाथ में दिया। मैं तो सारे मसाब नहीं पढ़ पाऊंगा, मौला ने सबके हाथ दिए, फिर एक मरतबा का जैनब मैंने अपना सज्जाद आपके हवाले किया। शायद इसीलिए शाम गरीबा में जब खेमों में आग लगी, बीबी जलते हुए खेमे के अंदर गई, मौला सज्जाद का बाजू पकड़ा, कहा सज्जाद बाहर आ जाइए। अजरकुम अल्लाह, अजरकुम अल्लाह, सुनेंगे मसाहिब। मौला ने एक एक बीबी को जनाबे जैनब के हवाले किया। खैमे से बाहर आना चाहते थे, अभी दरे खैमा पे नहीं पहुंचे थे, जनाबे जैनब ने आवाज दी, महलन महलन या अखी, भैया आहिस्ता, भैया आहिस्ता, भैया भी खैमे से बाहर ना जाइएगा। मौला ने मुड़ के अपनी बहन को देखा, कहा जैनब क्या बात है? कहा भैया मुझे अम्मा की वसीयत याद आ गई, मां का नाम सुनना था। मौला तड़पने लगे, कहा बहन अम्मा ने क्या वसीयत की थी? बीबी ने कहा भैया जरा गिरेबान खोलिए। मौला ने गिरेबान खोला, जनाबे जैनब ने कदमों को उठाया, मौला के गले के बोसे देना शुरू किए। जब बार बार चूमा, मौला ने पूछा बहन क्या बात है? कहा भैया अम्मा ने कहा था जैनब जब हुसैन आखिरी मर्तबा विदा करने आए, मेरी तरफ से गले को चूम लेना। अजरकुम अल्लाह, अजरकुम अल्लाह, क्यों क्यों गले को चूम लेना? इस गले पे खंजर ने चलना है। एक मरतबा मौला ने फरमाया, बहन जरा अपनी कलाइयों से चादर हटाइएगा। बीबी ने चादर हटाई, मौला हुसैन ने कलाइयों को चूमना शुरू किया। बीबी ने पूछा भैया क्या बात है, कलाइयों को इतना क्यों चूम रहे हैं? कहा बहन बाबा ने मुझसे कहा था हुसैन मेरी तरफ से जैनब की कलाइयां चूम लीजिएगा, इन कलाइयों में रस्सियों ने बंधना। अजरकुम अल्लाह, अजरकुम अल्लाह। शेख मोहम्मद शेख जाफर शूशतरी कहते हैं, मौला हुसैन बहन से विदा करके खेमे से बाहर आ गए। जब खेमे से बाहर आए ना, तो शेख जाफर शूशतरी कहते हैं, मौला हुसैन ने नजर यमीनन व नजर शिमाला, पहले दाएं तरफ देखा, फिर बाएं तरफ देखा, फिर बड़ी हसरत से आवाज दी, ओ अब्बास, ओ अली अकबर, ओ कासिम, ओ हबीब, या फुरसान अल हैजा, ओ मेरे शेरों, मैंने तुम सबको घोड़ों पे सवार कराया था, जरा आके देखो मैं अकेला रह गया हूं, मेरा कोई बाजू पकड़ने वाला नहीं रहा, नहीं मेरा बच्चा, नहीं मेरा भाई, वहां कोई मेरे ख्याल में भाई,
उन्होंने कुर्ता फाड़ लिया है, सुतून में टकरे मार रहे हैं। मैं हाथ जोड़ रहा हूं, अगर आप ऐसे करेंगे मैं नहीं पढ़ूंगा, पढ़ू। मौला हुसैन एक मरतबा जब खेमे से बाहर आए ना और गुर्बत महसूस करने लगे, मैं अकेला। रावी कहता है मैंने अपनी आंखों से देखा खेमों से एक बुरका पोश बीबी बाहर आ गई और रो रो के कहने लगी, भैया अभी बहन जिंदा है, गुर्बत का नारा बुलंद ना कीजिए, मैं सवार कराऊंगी। जनाब जैनब ने बाजू पकड़ा, नहीं मेरा बच्चा बस दो मिनट, पांच से दस मिनट चलेंगे मेरे साथ। एक मरतबा भाई मेरे भाई बहुत से मुझे रोक रहे, बहुत से कहते पढ़े हैं, बस भाई एक मरतबा मौला को जनाब जैनब ने सवार करा दिया। जैसे ही मौला जुलजना पे सवार हुए ना, मौला ने एक मरतबा वाजी, जैनब मेरी बहन खैमे में वापस चली जाइए। बीबी खैमे में वापस आई, मौला ने लजामे फरस में हाथ डाला, अपने नाना की सवारी के लगाम में हाथ डाला और जुलजना को ये लगा कि जुलजना ले चल मुझे मैदान में, हमला करूंगा। जुलजना आगे नहीं बढ़ता, मौला ने दूसरी मरतबा ये लगाई। अब मौला ने कहा, जुलजना मेरे भाई मारे गए, बेटे मारे गए, अंसार मारे गए, क्या तूने भी मेरा साथ छोड़ दिया? बेजबान जानवर था, सर झुका के इशारा किया। मौला ने देखा जुलजना के कदमों से एक छोटी सी बीबी लिपटी हुई है। जैसे ही जनाब सकीना को देखा, मौला दोबारा सवारी से उतरे, बेटी को सीने से लगाया। मौला ने बेटी को गले लगाया और फरमाने लगे, बेटी क्या बात है, आप खेमे से बाहर क्यों आई है? कहा बाबा आप कहां जा रहे हैं? कहा बेटी आपको प्यास लगी है, मैं पानी लेने जा रहा हूं। बीबी ने फरमाया, बाबा जब से चचा अब्बास गए हैं ना, मेरी प्यास बुझ गई है। एक मरतबा मौला ने प्यार किया, कहा बेटी मैंने अपने नाना से तिफली में वादा किया था, जब मैं छोटा था ना मैंने नाना से कहा था, नाना आपका दीन बचाने के लिए मैं जान दूंगा, बेटी मैं अपना वादा पूरा करने जा रहा। कहा बाबा अब मुझसे पढ़ा नहीं जा रहा। मौला ने दो वसीयतें की, कहा बीबी मेरी दो वसीयतें याद रखिएगा। फरमाइए बाबा जान। कहा बेटी आज रात मां जहां सुलाए सो जाइएगा, जिद ना कीजिएगा, मुझे बाबा के पास जाना है। बाबा जान ठीक है,
बाबा दूसरी वसीयत क्या है? कहा बेटी बार बार मदीने जाने का ना कहिएगा। बस भैया मैं हाथ जोड़ के कह रहा हूं, मेरे तो देखिएगा आखिरी जुमले, अब मुझ में ताकत नहीं है। बीबी ने कहा बाबा ठीक है, बाबा आप जब भी मुझे सीने पे सुलाया करते थे ना, बाबा आप हमेशा फरमाया करते थे इस्लाम में बेटों का भी हिस्सा है, बेटियों का भी हिस्सा है। बाबा बताइए मेरे हिस्से में क्या आया? मौला हुसैन ने खाके कर्बला उठाई, बीबी के सर में डाल दी। बेटी आपके हिस्से में यतीमी आई है, आपके हिस्से में असीरी आई है, आपके हिस्से में शाम की कैद। बस भाई हाथ जोड़ के कह रहा हूं, मुझसे पढ़ा नहीं जा रहा। एक मरतबा जनाबे सकीना ने फरमाया बाबा आखिरी मरतबा मुझे सीने पे सुला लें। जनाबे सैयद शहदा खाके करबला पे लेट गए, छोटी सी बीबी को सीने पे सुलाया और प्यार करके कहने लगे बेटी मुझ पे सबसे ज्यादा रोने का हक आपका है, क्योंकि सबसे ज्यादा जुल्म आप पे होगा। अजरकुम अल्लाह, मैंने तमाम कर दिया। बस भाई पांच मिनट की जहमत दूंगा, मुझे माफ कर दें। मैं आज रात करबला जा रहा हूं, चंद घंटों में मेरी फ्लाइट है। आशूरा मैंने करबला में करना है, मौला के सिर्फ मसायब सुन लीजिए। जनाबे सैयद शहदा ने बेटी से कहा बेटी खैमे में चली जाइए। एक मरतबा मौला हुसैन अलैहिस्सलाम जुलजना पे सवार हुए, पहला हमला किया, दूसरा तीसरा हमला। एक मरतबा आवाज आई या अय्यतुहन नफ्सुल मुतमइन्ना इरजई इला रब्बिक राज़ियतन मर्ज़िया। ए नफ्से मुतमइन्ना पलट आइए अपने रब की तरफ। जनाबे सैयद शहदा ने लेजामे फरस में हाथ डाला, जुलजना को रोका, चारों तरफ देखा। जब जमीन पे आने लगे पूरे जिस्म में तीर छे। एक बीबी ने बुरके का दामन फैलाया और रो के कहने लगी मेरे लाल मैं मदीने से आ गए। दो मिनट रुक जा, अभी नहीं। मेरे हुसैन मां आ गई है, दो मिनट, बस दो मिनट। हाथ जोड़ के कह रहा हूं, जनाबे जैनब कहती हैं मैंने देखा चारों तरफ से लोग तीर मार रहे हैं। एक आदमी खड़ा है, सर से लेके पांव तक जिस्म में तीर है, चेहरे पे इतना खून पहचाना नहीं जा रहा। बीबी कहती है मैंने देख के सवाल किया अंत अखी, क्या आप मेरे भाई हुसैन हैं? मौला ने चेहरे से खून साफ किया, गोदान से नेजा निकाला, बहन को देखा, नहीं कहा हां मैं हुसैन हूं। एक जुमला का या ज़ैनब इरजई इलल खयाम, ज़ैनब खैमे में वापस चली जाइए। अभी जब शिमर मेरे अमामे को उतारेगा, बालों में हाथ डालेगा, खंजर चलाएगा, आपसे बर्दाश्त नहीं होगा। मुझे मना कर रहे हैं, मुझे मना कर रहे ना पढ़े। मेरा दिल कर रहा है मैं पढ़ पढ़ के मर जाऊं। आखिरी जुमला, जब उबैदुल्लाह इब्ने ज़ियाद ने पूछा शिमर तूने खंजर तेज क्यों नहीं किया था,
हुसैन को मारने के लिए इतनी जरबतें क्यों चलाई? शिमर ने कहा हो उबैदुल्ला खंजर तेज था, जब भी मैं खंजर चलाता किसी बीबी की उंगलियां गर्दन पे आ जाती। ओ शिमर नामार, मैंने चक्किया पीस के पाला था। अली यज़दान, ताबूत आ गया, आ गया। एक जुमला कह दूं मौला, मैं कसम खा के कहता हूं अगर ये शिया करबला में होते शिमर को खंजर ना चलाने देते, मौला हमारी बच्चियां अपने रुखसार पेश करती, ओ शिमर हमें तमाचे मार ले, हुसैन की बेटी को ना मार। या हुसैन, या हुसैन, या हुसैन। एक जुमला और पढ़ दूं मैं साहब का, जब जनाबे सैयद शहदा को पहला खंजर मारा ना शिमर ने, जनाबे आदम ने कहा या रसूल अल्लाह मैं नहीं देख सकता। दूसरे खंजर पे जनाबे इब्राहिम ने कहा या रसूल अल्लाह अब आप जाने हुसैन जाने। खंजर चलते रहे, एक वक्त आया रसूल खुदा ने फरमाया या अली अब आप जाने और हुसैन जाने। एक और खंजर चला, अली मुर्तजा ने कहा फातिमा अब आप जाने।